हेलो गाइस, आज हम सीखने जा रहे हैं हनुमान जी की आरती। आज मैं आपको सिखाऊंगा हनुमान जी की आरती। ये बहुत ही बढ़िया आरती है। इसमें हम यूज करेंगे पहली काली के प, कोमली, सारे, कोमल ग, शुद्ध ग, म, प, ध। आइए इसको शुरू करते हैं। ग रे ग, ग रे ग, आरती, रे सा रे, आरती कीजिए। ग रे सा रे, नी सा सा नी सा नी द, नी सा अब मैं आपको एक प्ले करके दिखाता हूँ। आरती कीजिए हनुमान लला की। अब इसकी अगली लाइन है सा ग प प प, सा ग प प प, ग म ध प म ग रे सा, सा ग प प प, ग म ध प ग रे सा। Thank you for watching my channel. Like and subscribe, please.